शहर में और गांव में रहना बहुत ही डिफरेंट है। आप शहर में आपका जब मन करे तब आप रात को घूमने निकल सकते हो, लेकिन गांव में नहीं निकल सकते। गांव में लगभग आप 8 बजे या 8:30 या 9 तक ही बाहर घूमने जा सकते हो। उसके बाद लगभग अंधेरा हो जाता है, तो वहाँ घूमने आप नहीं जा सकते। दूसरी बात, गांव में मनोरंजन के लिए बहुत साधन हैं। जैसे आप कहीं निकल जाओ घूमने, पहाड़ी साइड में निकल जाओ, खेतों की तरफ निकल जाओ, पूरा हरियाली रहती है।